الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أولياؤه إلا المتقون صدق الله مولانا العظيم شنشين پر تشریف فرما امیر من حاضر القرآن انٹرنیشنل شاخ انڈیا علی جناب سید نادی علی صاحب علی جناب مولانا جان محمد صاحب اور دیگر مشائخ اعظام اور علماء کرام اور حاضرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فضل و احسان ہے کہ آج ہم اس ادارے انجمن اسلام کچھ انجمن اسلام اس ادارے میں آج ہم یہاں جمع ہیں سرزمین مانوی انشاءاللہ تعالی آج کی محفل سے ہم کچھ فائدہ لے کر اٹھیں گے انشاءاللہ یہاں پر جمع ہونا خود ایک فائدے کی بات ہے کیونکہ جمع ہونے کی کوئی اور وجہ نہیں صرف تذکرے پیران پیر غوث اعظم دستگیر قطب ربانی محبوب سبحانی سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قدس اللہ سرہ العزیز ان کی یاد میں ہم یہاں پر جمع ہوئے اور اللہ تبارک و تعالی صرف اپنے محبوبوں کا نام لینے پر اور محبوبوں کا ذکر کرنے پر اللہ تبارک و تعالی بندوں پر رحمت کی خیرات کر دیتا ہے اللہ تعالی عند ذکر الصالحین تنزل الرحمہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اولیاء کو یاد کرنے سے بھی اللہ رحمت نازل کرتا ہے جس وقت ان کا نام لیتے رہتے ہیں اس وقت اللہ کی رحمت نازل ہوتے رہتی ہے یہ الگ بات ہے کہ ہم کثیر لوگ اور گناہگار بندے ہیں تو ہماری دل کے آنکھیں بڑی کمزور ہیں یہ آنکھیں تو اچھی خاصی ہوتی ہے دل کی آنکھیں بڑی کمزور ہوتی ہے تو اللہ کی رحمت کا نظارہ ہم کو مل نہیں رہا ہے جی ورنہ تو آقا جیسے فرمائیں یقیناً ہم غوث پاک کے نام یہاں جمع ہوئے اس وقت یقیناً اللہ کی رحمت ہم پر برس رہی ہے بڑی خوشی ہوئی جب مجھے پتا چلا کہ انجمن اسلام میں پروگرام ہے آج سے تقریباً 3 سال پہلے میں یہاں پر آیا تھا ایک علماء کی محفل میں غالباً مفتی کج کے فرزند کی صدارت میں پروگرام تھا اور علماء کے اجلاس تھا یہ پہلی مرتبہ ایسا اتفاق ہے کہ یہاں پر یعنی عوامی اجتماع میں سمجھتا ہوں انجمن اسلام کے ذمہ داران بھی آج موجود ہوں گے اور مزید مجھے خوشی اس وقت ہوئی جب مجھے پتا چلا کہ یہ ایک تعلیمی ادارہ ہے یہاں پر بچوں کو پڑھایا جاتا ہے بڑی خوشی کی بات ہے جی دینی اور دنیاوی تعلیم دینی اور انشاءاللہ میں اس پر گفتگو کروں گا آگے سیدنا شیخ عبد القادر الجیلانی قدس اللہ سرہ العزیز ورضی اللہ عنہ ورحمت اللہ علیہ ان کی ذات بابرکت اتنی اونچی ہے کہ کتنا بھی کہیں پھر کم ہی رہ جاتا ہے بعض وقت ایسے اختلاف ہوتے ہیں کہ بھی رضی اللہ عنہ کہہ سکتے ہیں یا نہیں جیسے کہ بھی مولانا کی گفتگو سے مجھے ایسا اندازہ ہوا مجھے گجراتی یا کچھی زبان تو آتی نہیں پر ایسے کچھ ہوئی تھی نا بات کہ رحمت اللہ علیہ کہا جائے یا رضی اللہ عنہ کہا جائے میں آپ کو بتاؤں کہ پیرانے پیر غوث الاعظم کا وہ مقام ہے کہ یہ لفظ اور یہ لفظ اس کے علاوہ بھی کچھ ہو تب بھی کہہ دیا جائے ان کا وہ مقام ہے یقیناً اللہ تعالیٰ ان کو بالکل ان سے راضی ہے رضی اللہ عنہ یہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرمایا
कुरान में अल्लाह तबारक व तआला फरमाया कि वो अपने औलिया से रावी है, वो अपने औलिया से रावी है। इंशाल्लाह कभी और गुफ्तगू करते हैं। देखिए अल्लाह तबारक व तआला है, इसका इस पर सबका ईमान है, और अल्लाह तबारक व तआला है और अल्लाह ताला एक है, इसमें किसी को शक है। लेकिन ये बात भी पक्की है जितना हमारे दिल में यकीनी है ना कि अल्लाह एक है, साथ साथ उतना ही पक्का हमको ये भी मालूम है कि हम में से किसी ने अल्लाह को देखा नहीं। किसी ने देखा है? यहाँ पर अंजुमन इस्लाम की महफिल में माशाल्लाह सौ में लोग मौजूद है, सारा हाल भर गया है। कोई यहाँ पर बताए, चलो बच्चे नहीं देखे होंगे, बड़े देखे होंगे? नहीं, बड़े भी नहीं देखे और बड़े नहीं देखे। सैयदों ने देखा है, उलमा ने देखा है, नहीं किसी ने अल्लाह को नहीं देखा। फिर अल्लाह को देखा किसने? अल्लाह को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा। यानी अल्लाह पर ईमान ذات मुस्तफा पर फैलता है। हमारा जो अल्लाह पर ईमान है, जो अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह रज़्ज़ाक है, अल्लाह मुहयी है, अल्लाह मुमीत है जी, अल्लाह ताला कादिर है, समीह है, बसीर है, जो कुछ देता है अल्लाह देता है, हम मानते हैं। किसके कहने पर? किसके कहने पर? सरकार मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर। और एक सवाल, मुस्तफा को किसने देखा है? आका को किसने देखा है जी? जिसने देखा है, जो ऊंचे दर्जे पर, जिस पर अल्लाह का करम हो गया है, उसने ख्वाब में देखा है जी। हम जैसे गुनहगार लोग तो ख्वाब में भी नहीं देखे हैं। फिर अल्लाह एक है, मुस्तफा ने कहा। अब मुस्तफा ने कहा यह कैसे पता चला? यह हर इलाके का वली बताता है। अल्लाह के होने की दलील रसूलुल्लाह है और रसूलुल्लाह होने की दलील वलीउल्लाह है। रसूलुल्लाह होने की दलील वलीउल्लाह होते हैं। जमीन के खित्ते खित्ते में अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत पर यह करम किया। औलिया बाकी उम्मतों में भी हुए हैं, हर उम्मत में वली हुए। मूसा अलैहि सलाम के कौम में वली हुए, ईसा अलैहि सलाम के कौम में वली हुए। हर नबी की उम्मत में कुछ ना कुछ औलिया, कहीं कम तो कहीं ज्यादा, हर उम्मत में वली हुए हैं। लेकिन जैसे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत है, अल्लाह दीगर अंबिया की जो नबूवत है, मूसा अलैहि सलाम अल्लाह की नबी। अच्छा, आप उर्दू तो आसानी से समझ लेते हैं ना जी। मूसा अलैहि सलाम की नबूवत, इब्राहिम अलैहि सलाम की नबूवत, नूह अलैहि सलाम की नबूवत, हर नबी के लिए जमाना मुख्तस, ये जमाने से ये जमाने तक आपको बोलना है और ये इलाके से ये इलाके तक आपकी ड्यूटी है। हर नबी के साथ एरिया भी फिक्स कर दिया कि इतने एरिया में आपको काम करना है और इतने साल में आपको काम करना है सबके लिए। और जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबियों को, नबियों को भेजा, तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी शान यूं रखा कि आमदे मुस्तफा के साथ ही पहले भेजा, तो हिंद के लिए, अरब के लिए, हिजाज के लिए, नबगदाद के लिए भेजा, तो रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा जी। आए तो हिंद क्या, सारी जमीन, अरे सारे जमीन के इंसान क्या, जिन्नात, अरे इंसान और जिन क्या, जमीन आसमान भी मुस्तफा के खैरात के दर्जे में चलते हैं, मुस्तफा के खैरात पर पलते हैं। सारी कायनात के लिए रहमत बनाकर भेजा। कितने जमाने के लिए भेजा? तो कहा गया, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, ला नबी बादी, मेरे बाद तो कोई नबी आने वाला नहीं। अब मुस्तफा की खैरात कयामत तक चलते रहेगी, कयामत तक चलते रहेगी। सो अल्लाह ताला के जैसे बाकी अंबिया है, नबी है, हर नबी की कौम में कुछ वली है, हर नबी के कौम में कुछ वली है। सो जैसे नबी के साथ वक्त के हद, टाइम लिमिट और एरिया लिमिट जी, इलाका महदूद, जैसा हर नबी के लिए इलाका और वक्त मुख्तस किया, वैसे उस उम्मत के औलिया का सिलसिला भी
محدود رہا. اور اللہ تبارک و تعالی جب خاتم النبیین کو بھیجا, بیٹھ اٹھے ادھر متوجہ, جب اللہ تبارک و تعالی خاتم النبیین کو بھیجا, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا اور سارے حدیں اٹھا دی, سارے حدیں اٹھا دی, اپنا کوئی علاقے کی حد ہے, اپنا کوئی زمانے کی حد ہے, نہ وقت کی حد ہے نہ علاقے کی حد ہے. تو جب اللہ تبارک و تعالی اس نبی ختم المرسلین اور سید الانبیاء کو جب روانہ کیا تو ان کی امت کو, ان کی امت کو بھی اولیاء بغیر حد کے عطا فرمایا. اب دیکھیں تو سرزمین ہندوستان میں اللہ کے ولی, عراق میں جائے اللہ کے ولی, حجاز میں جائے اللہ کے ولی, یمن میں جائے اللہ کے ولی, یہاں سے نکل کر یورپ پہنچ جائے اللہ کے ولی, افریقہ پہنچ جائے اللہ کے ولی, زمین کے ہر خطے میں اللہ کا ولی ملے گا اور قیامت تک اولیاء آتے رہیں گے. کیونکہ یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر ولی اپنے زمانے کے نبی کا فیضان پھیلاتے ہیں, ہر ولی اپنے نبی کا فیض پھیلاتے ہیں, اور یہ اولیاء کو فیضان مصطفیٰ پھیلانا ہے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نور پھیلانا ہے. تو جیسے آقا کا نور کے کوئی حد نہیں ہے, اس لیے سارے اولیاء کے زمانے میں کوئی حد نہیں ہے, علاقے کی کوئی حد نہیں, ہر جگہ اللہ کا ولی, اور ہر ولی دلیل بنتا ہے نبی پر. آپ دیکھیں نا, یہ جو انسان روزانہ کرتا ہے یہ بھی اللہ کی قدرت ہے. نیند سے اٹھتا ہے, پھر منہ ہاتھ دھوتا ہے, پھر کھانا کھاتا ہے, پھر نوکری کرتا ہے, بال بچے دیکھتا ہے, یہ سب بھی اللہ کی قدرت ہے. پر ہم کو سمجھ میں نہیں آتا کیونکہ ریگولر لائف میں آ گئے, روز کرتے ہیں تو عادت سی ہو جاتی ہے. لیکن کبھی اگر کوئی الگ چیز نظر آ جائے, جیسے کوئی کہے سورج ادھر سے نکل جائے, ابھی آج ادھر سے نکلا نا, ابھی سورج یہ ہے نا, ادھر سے نکلا ہے سورج, ادھر سے نکلا ہے, کل ادھر سے نکل جائے, اور اللہ کی قدرت, یہ جو ہم کر رہے ہیں یہ بھی تو اللہ کی قدرت ہے. نہیں, میری آواز اتنی سرکی تھی یہ مائک نے وہاں تک پہنچا دیا, یہ بھی تو اللہ کی قدرت ہے. پر کیونکہ یہ ریگولر ہے تو نظر نہیں آتی. اللہ کی قدرت کے مظہر, اللہ زندہ کرتا ہے, اللہ موت دیتا ہے, اللہ رزق دیتا ہے جی, اللہ علم دیتا ہے, اللہ حیات دیتا ہے, اللہ تعالیٰ ہی سب کچھ دینے والا اور سب کچھ کرنے والا ہے. لیکن انسان بھول گیا. جب انسان بھولتا ہے تو پھر اللہ نبی کو بھیجاتا ہے, ایک نبی آتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے. اللہ کا نبی بھی انسان ہی ہوتا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کیونکہ اس نبی کو اپنی دلیل بناتا ہے, اس لیے اس کے ہاتھ میں پھر معجزات دیتا ہے کہ جب مصطفیٰ کے ہاتھ اٹھے تو ڈوبا ہوا سورج پلٹ کر آتا ہے, آقا اشارہ فرما دے تو ایک جگہ کھڑا رہنے والا درخت چلنے لگتا ہے, نہ بولنے والے مردہ کنکریاں بھی آواز سے کلمہ پڑھنے لگتی ہے, کٹورے بھر پانی سے سارا فوج وضو کر لیتا ہے, پورا لشکر وضو کر لیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے قدرت کے نظاروں کی تجلی ذات مصطفیٰ میں رکھتا ہے جی. اور جب نبی پر دلیل بنانا ہوتا ہے, جب اللہ کی دلیل ہونا ہے تو نبی ہے, اور نبی کی دلیل ہونا ہے تو پھر غریب نواز کو بھیجاتا ہے, غوث العظم سرکار کو بھیجاتا ہے, حضرت بندہ نواز کو بھیجاتا ہے, نظام الدین اولیاء کو بھیجاتا ہے جی. پھر کوئی ہوا میں اڑ کر چلتا ہے جی, کوئی سمندر بھر تالاب بھر کو ایک کوزے میں سما دیتا ہے جی, کوئی خالی کشکول سے نکال کر کھانا کھلا دیتا ہے. آپ دیکھیں یہ کیوں ہو رہا ہے, کرامت دلیل ہے معجزہ پر. کرامت ولی کی ہوتی ہے اور معجزہ کس کا ہوتا ہے, نبی کا ہوتا ہے. کرامت دلیل بنتی ہے معجزے پر اور معجزہ دلیل بنتا ہے قدرت پر. قدرت پر اللہ تبارک و تعالی نے یہ مخلوق کی ہدایت کے لیے یہ سلسلہ رکھا, اور اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں صاف الفاظ میں فرما دیا. بندے سوال کرے کہ مولا ہم کس کے پیچھے چلے جی, ہم کس کے پیچھے چلے, سوال ہے نا, ہم کس کے پیچھے چلے. جو بڑا بیان کرنے والا میری طرح کوئی مولوی ہو اس کے پیچھے چلا جائے جی, جو بڑا پیسہ رکھنے والا ہے اس کے
पीछे चले जाएं। मौला हम किसके पीछे चले? सूरे लुकमान में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है वत्तबिअ सबील मन अनाब इलैही। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है मेरे बंदो तुम देखो आपस में जिसका मन अल्लाह की तरफ पलट गया तुम उसके पीछे पीछे चलना। आप देखें ये औलियाए किराम का मिशन, ये औलियाए किराम का मिशन। आप देखें मौलाना के पास हो तो फिर मौलाना के पास चार लोग आए तो फिर वो कहते हैं कि भाई दाढ़ी इतनी होनी चाहिए, दाढ़ी एक मुश्त होना चाहिए, कम होगी तो उतना होता, मुड़ा लिया तो ऐसा होता है जी, नेक होना चाहिए, मुत्तकी होना चाहिए, नमाज पढ़ना वो ऐसे ऐसे ऐसे, इतने शर्त, इतने फतवे, इतने किताबें, इतना वो। वली के दरवाजे पर किसी को कुछ नहीं है, सबको बुलाते हैं, सबको करीब करते हैं। हजरत सैयदना ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह जब हिंद की सरजमीन पर आए तो यहाँ की जबान भी नहीं जानते थे जी, यहाँ की जबान भी नहीं जानते थे, पर गरीब नवाज का दस्तरखान बिछता तो उस पर हिंदी बोलने वाला या उस पर चिश्ती फारसी बोलने वाला या उस पर कोई और जबान वाला, उस पर मुसलमान, उस पर हिंदू, उस पर कोई और मजहब रखने वाला, कुछ देखे बगैर हर भूखे को खाना खिलाना ये गरीब नवाज का मिशन था। जख्मी जख्मी देखते थे उसका मजहब नहीं पूछते थे, जो जख्मी नजर आता था उसका इलाज करते थे, बीमार की तीमारदारी करते थे, तीमारदारी करते थे जी। ये औलिया अल्लाह का मिशन है। आप देखिए आप बोलेंगे ऐसा क्यों भाई, अहकामे शरीयत बताना जरूरी है, गलत नहीं, अहकामे शरीयत बताना जरूरी है, लोगों को उसके तरफ रागिब करना और अमल करवाना ये बहुत जरूरी है, पर औलिया का ऐसा क्यों मामला होता है कि वहां के दरवाजे हमेशा सबके लिए खुले? मर्दाना है, जनाना है जे, औलिया अल्लाह के पास गुनहगार भी है, नेकोकार भी है, मौलाना भी हाजिर है गर्दन झुकाकर जी, शराबी कबाबी भी हाजिर है वहां पर गर्दन झुकाकर, ये सबके लिए दरवाजे क्यों खुलते हैं? ये कोई मदरसा या दारुल इफ्ता नहीं होता, वली का दरवाजा रहमतुल आलमीन का फैज होता है। समझ रहे हैं आप बात, रहमतुल आलमीन, अल्लाह के रसूल की रहमत किसके लिए है? मौलानाओं के लिए है, सिर्फ मदरसों के लिए है, सिर्फ रोजदारों के लिए और नमाजियों के लिए है? जब अल्लाह के रसूल का पैगाम सबके लिए है तो वलियों के दरवाजे से वही मिलेगा, वलियों के बारगाह में वही होगा, यहां से फैजान सबको मिलता है, सबको मिलता है। और ये फैजान देने में सारी कायनात में, सारी जहां में, ये फैजान देने के मामले में जहां पर सरजमीन हिंद पर, सरजमीन हिंद पर आपको फैजान मिलेगा हजरत गरीब नवाज का, मुल्क शाम की तरफ चले जाए शादरिया सिलसिले का फैजान मिलेगा, अफ्रीका की तरफ चले जाए सिलसिले रिफाइया का फैजान मिलेगा, यमन की तरफ चले जाए सिलसिले बालविया का फैजान मिलेगा, एक एक इलाके में जाकर देखे एक एक वली का फैजान मिलेगा। और सैयदना गौसुल आजम का कादरी सिलसिला दुनिया के हर कोने में मिलेगा। आप आए हिंदुस्तान चिश्ती ज्यादा मिलेंगे, कादरी साथ मिलेंगे जी। आप जाए लीबिया की तरफ, तीजानी सिलसिला की तरफ जाए, आप शाम की तरफ जाए वहां पर तीजानी शादरी सिलसिला मिलेगा, उसके ऊपर कादरी सिलसिला मिलेगा। यमन जाए बालवी सिलसिला मिलेगा, उसके ऊपर कादरी सिलसिला मिलेगा। जैसे नबियों नबियों में मुस्तफा सैयदुल अंबिया, वैसे वलियों में गौसुल बरा सैयदुल औलिया, उनका फैजान आम हुआ। खुसूसियत क्या है? पिराने पीर सैयदना गौसे आजम दस्तगीर रदी अल्लाह ताला अन्हु, इनकी खुसूसियत क्या है? एक शबाहत आपके अंदर ये थी, मैं बताया जैसा नबी होता है वैसा फैज फैलता है। औलिया के अंदर, औलिया से उनका अपना कुछ नहीं होता, वो नूर नूरे मुस्तफा ही होता है जो इनकी बारगाह से झलकता है। अब देखिए आप, अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहि सलाम को 9 मौजजे दिए, अल्लाह तआला ने मूसा अलैहि सलाम को 9 मौजजे दिए, और अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहि सलाम को 9 मौजजे दिए, दाऊद अलैहि सलाम को हुकूमत अता फरमाए, परिंदों की चरिंद की और उनकी जबान बोली सिखाए, हजरत सुलेमान अलैहि सलाम को एक्स्ट्रा हवाओं की हुकूमत अता फरमाए। हर नबी का एक मौजजा, हर नबी के दो मौजजे,
हर नबी के चार मौजजे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियत पूरी जिंदगी मौजजा, पूरी जिंदगी। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते फिरते, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो गलियों से गुजरते, आका के जिस्म मुबारक से खुशबू महकती, मौजजा होता। घर में दाखिल होते, उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा कहती है, रात को अंधेरा होता, मैं कपड़ा सिया करती थी, कपड़े सीती थी, अगर सुई हाथ से गिर जाए, तलाश करने में मुश्किल होती तो मैं ठहर जाती। मुस्तफा घर में दाखिल होते, चेहरे से वो नूर छलकता कि मैं सुई रात के वक्त आसानी से उठा लेती। जी हर अदा मौजजा, चलते फिरते मौजजा। ऐसे नहीं कि मौजजा खास तौर पर बयान करे, सर से पैर तक आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजजा मौजजा। और उन्हीं के फैदान से फिर वलियों में सैयदुल औलिया सैयदना पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जीलानी अल-गौसुल आज़म रज़ी अल्लाह तआला का ये मकाम है कि आपकी पूरी जिंदगी विलादत से लेकर विसाल तक सारी की सारी जिंदगी करामतों से गुजरी। जैसे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हयात मौजज़ों से भरी है, पीराने पीर गौसे बाग की सारी जिंदगी करामतों से भरी पड़ी, करामतों से भरी पड़ी। और आपकी कई करामतें, आपने परिंदों को जिंदा किया, आपने मुर्दों को जिंदा किया जी, आपने भूखों को खाना खिलाया, आपने डूबती हुई कश्तियों को तैराया है। आप जान ये तो सब सुनिए ना, वाकया कराम बहजतुल असरार पढ़े, मौलाना गुलाम हुसैन साहब के पास बहजतुल असरार पढ़े कभी आप देखेंगे पूरी किताब करामतों से भरी पड़ी है। लेकिन इसमें सवाल ये होता कि इसमें सबसे बड़ी करामत कौन सी जी? अच्छा आपसे एक सवाल, नहीं जानते हो तो आप जान ले, उलमाए किराम तो जानते, मैं आवाम से पूछ रहा हूं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा मौजजा कौन सा? आका ने सूरज को पलटाया है, आका ने चांद को दो टुकड़े किया है, आका ने एक कटोरा, एक हांडी, हांडी जानते ना, एक पतीला हांडी, एक हांडी में से आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 800 लोग को खाना खिलाए, एक कटोरा पानी में से आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1500 फौजियों का गुस्ल करवा दिए जी, ये बड़े मौजजात है। सबसे बड़ा मौजजा कौन सा जी? नहीं नहीं, उससे बढ़कर भी मौजजा जी, हुजूर की जिंदगी नहीं, और बड़ा मौजजा हुजूर की जिंदगी में और कौन सा बड़ा मौजजा है? मैं आपको बताऊं, ये अइम्मा दीन के पास मुत्तफक अलैह है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा मौजजा कुरान है। कुरान ये लिखा, सारे अइम्मा ने लिखा है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप देखिए ना, वो चांद कट गया और जुड़ गया, सूरज पलटा फिर डूब गया, कंकरियों ने कलमा पढ़ा फिर खामोश हो गए, और कुरान जो उस लम्हे अबू जहल और अबू लहब को जवाब किया था, आज तक दुश्मन इस्लाम इस मौजजे के सामने बुझे पड़े हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा मौजजा कुरान है जी। आगे बढ़े तो सैयदना गौसुल आजम का सबसे बड़ी करामत कौन सी है जी? ये भी तो सवाल होता है। औलिया में ये सैयदुल औलिया बराबर, अब इनसे बड़ा वली तो कोई आना नहीं, अगले पिछले सारे वलियों के ये बड़े बराबर है। अब ये सबसे बड़े वली की सबसे बड़े कराम, कुरान तो अब आना नहीं, कुरान तो आका के पर्दा फरमाने के साथ खत्म हो गया और तो आना नहीं। अब बिलाने पीर गौसुल आजम दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला की सबसे बड़ी करामत कौन सी है? बिलाने पीर जो कश्ती डूब गई थी उसको तैरा दिए थे, हुआ क्या नहीं हुआ जी? बिलाने पीर ने कब्र पर अपने पैर से ठोकर मारकर कुम बिइज़्निल्लाह नहीं बल्कि कुम बिइज़्नी अब्दुल कादिर के हुक्म से उठकर खड़ा हो तो मुर्दा उठकर खड़ा हो गया, इससे बढ़कर क्या करामत हो सकती? नहीं, एक और करामत है पिराने पीर की, एक और करामत है, बड़ी अजीब है, सुनने के बाद आप कहेंगे कि ये भी करामत होती है। हाँ, वो सबसे बड़ी करामत है जो आप जानते हैं, जो आप सुबह शाम सुनते हैं पर पता लगता नहीं,
कि ये भी करामत है, मगर हक बात कह रहा हूं वो सबसे बड़ी करामत है। वो क्या है? हजरत मारूफ करफी रहमतुल्लाह अलैह, सुनिए वली का नाम जी, मारूफ करफी रहमतुल्लाह अलैह व रहमतुल्लाह, बड़े अल्लाह वाले, बड़े अल्लाह वाले गुजरे। हजरत मारूफ करफी के पास कुछ लोग हाजिर हुए, वो शैतान को देखे थे, शैतान उनको भटकाने के लिए बड़े तमाशे कर रहा था, तो वो नहीं जानते थे कि शैतान है। वो रूप धार लिया था एक वली का, शैतान एक वली का रूप धार लिया और यूं करने लगा कि इलाके में तालाब था, वहां पर तालाब, पानी का तालाब ही कहते ना, तालाब, तालाब था, वो तालाब के पानी पर यूं चलने लगा, पानी के ऊपर, पैर अंदर नहीं जा रहा, डूब नहीं रहा। लोग हैरान हो गए, या अल्लाह कितने बड़े वली आ गए, कितनी बड़ी करामत हो गई, पानी पर चल रहा है। तो वो लोग दौड़े दौड़े आए और हजरत मारूफ करफी से अर्ज करने लगे, हजरत हजरत हम एक बड़े वली, बड़ी करामत हमने देखी आज वली से, एक वलीउल्लाह है जो पानी पर चल रहे हैं। हजरत मारूफ करफी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि बेटा पानी के ऊपर तो कचरा भी तैरता है, कचरा भी नहीं डूबता। तो वो खामोश हो गए, बोले यार ये तो क्या हुआ। तो फिर उसके बाद कुछ दिन और गुजरे, तो फिर और कुछ चमत्कार सामने आया। वो लोग दौड़े दौड़े आए और अर्ज करने लगे, सरकार सरकार मारूफ करफी, बड़ी करामत हो गई, क्या हुआ भाई, एक आदमी हवा में उड़ रहा है। तो हुजूर ने फरमाया, हजरत मारूफ करफी रहमतुल्लाह ने, कि बेटे हवा में तो कौवे और मच्छर भी उड़ते हैं। ये क्या बात हुई हजरत, तो किसी को मानने तैयार ही नहीं है, ये हवा में उड़ रहे इंसान तभी नहीं मान रहे। तो फिर कुछ दिन और गुजरे, फिर एक नजारा देखा उन्होंने, वो अर्ज कर रहे, दौड़े दौड़े आए, सरकार बड़ी करामत हो गई, बड़ी करामत हो गई, क्या हो गया मेरा बेटा, क्या हो गया। बोले सरकार एक आदमी है जो एक सेकंड के अंदर दुनिया के इस कोने से उस कोने तक जाता है, फिर पलट कर वापस भी आ जाता है, इतनी तेज उसकी रफ्तार है। हजरत मारूफ करफी कहते हैं, इतनी रफ्तार तो शैतान इबलीस की भी होती है। अल्लाहु अकबर। तो लोग बेजार आए और कहने लगे, सरकार अब आप ही बताइए फिर करामत होती क्या। तो हजरत मारूफ करफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, अल करामतु अल इस्तिकामतु फिल दीन। करामत कहते हैं जो दीन का रास्ता पकड़ लिया, जमाना उथल पुथल हो जाए और रास्ते को छोड़ना नहीं, यह सबसे बड़ी करामत है, ये सबसे बड़ी करामत। आप देखें बड़े बड़े चमत्कार, अब करना हो मिलाद का जलसा, अब करना हो इस्लाही प्रोग्राम, अब करना हो किसी गरीबों को खाने खिलाने का मसला, लाख दो लाख पांच लाख रुपए जमा हो जाएंगे, मजमे जमा हो जाएंगे, लेकिन हर इंसान से कहा जाए कि फर्ज की नमाज की पाबंदी कर ले, देखिए आप कितना डगमग करता है। मुश्किल लाख पचास करोड़ जमा करना मुश्किल नहीं, मेहनत करना मुश्किल नहीं, उतर कर अपने हाथ पांव से पका कर खिलाना मुश्किल नहीं जी, हवा में उड़ना मुश्किल नहीं है। अल्लाह अल्लाह के हबीब ने जो हुक्म अता फरमाया है उस पर पाबंदी करना, यह बड़ी करामत है, यह बड़ा मुश्किल काम है जो बड़े बड़े डगमग हो जाते हैं, बड़े बड़े इस मामले में डगमग हो जाते हैं। और पीराने पीर सैयदना गौसुल आजम दस्तगीर की सबसे बड़ी करामत यह है कि कोई उनकी जिंदगी में फर्ज क्या, सुन्नत क्या, एक अदना मुस्तहब काम भी उनसे छूटता हुआ कोई इंसान नहीं देखा। 90 साल की जिंदगी पीराने पीर की, कोई इंसान यह बता नहीं सकता कि पीराने पीर ने एक अदना सुन्नत गैर मुअक्कद भी कभी छोड़े, नहीं बता सकता। यह कमाल कमाल गौसुल बराह जी, मुस्तफा का सबसे बड़ा मौजजा कुरान लाना है और गौसुल आजम का सबसे बड़ा, सबसे बड़ी करामत कुरान पर अमल करके दिखाना है। इस कुरान की पाबंदी करना, मुस्तफा के हुक्म की पाबंदी करना, यह सबसे बड़ी करामत है, यह सबसे बड़ी करामत है। यह एक मर्तबा, मिनट दो मिनट, घंटा दो घंटा, दो पांच दिन की नौकरी नहीं होती है, यह उम्र भर की नौकरी होती है जी, ये उम्र भर की नौकरी होती है। ये बड़ी अल इस्तिकामतु फिद्दीन, दीन में पायदार रहना, जो काम शुरू किया उसको हिलना नहीं, हिलने नहीं देना, अल इस्तिकामा। बुजुर्गान दीन अपने किताबों में लिखते हैं, अल इस्तिकामतु फौकल करामा,
ये जितने चमत्कार नजर आते हैं, ये चमत्कारों से बड़ा दर्जा होता है इस्तिकामत का। अल्लाह तबारक व तआला को वो काम पसंद है जी, खैरुल अमाली इल्लाहु अदवहुहा व इन कल्लत, औ कमा قال علی الصلوۃ والسلام, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि लोगों, अल्लाह को वो काम ज्यादा पसंद है जो अगरचे कम ही क्यों ना हो लेकिन पाबंदी से किया जाए, पाबंदी से किया जाए, ये अल्लाह को बड़ा पसंद है और इसमें बड़ी बरकत होती। अब पिराने पीर की जिंदगी देखे ना, एक पिराने पीर की जिंदगी देखे, लोग उनके पास जाकर 40-40 दिन रहते हैं लेकिन एक मर्तबा भी मुस्तफा की अदा से हटकर एक अदा, एक हामल भी नजर नहीं आता। ये हो पिराने पीर गौसुल आजम दस्तगीर कद्दसल्लाहु सिर्रहु अज़ीज की सबसे बड़ी करामत, सबसे बड़ी करामत है। और खुसूसियत क्या है, वो खुसूसियत यहां से निस्बत रखती है अंजुमने इस्लाम से, निस्बत रखती है सुभान अल्लाह। हाँ बोलिए, अंजुमने इस्लाम को गौसुल आजम से निस्बत है, हाँ खुसूसियत है। कादरी सिलसिले की खुसूसियत है, हर सिलसिले में कुछ खुसूसियत होती है जी, हर सिलसिले में कुछ खुसूसियत होती है। और कादरी सिलसिले की खुसूसियत यह है जी, जैसा इंजीनियर मकान बनाता है, इंजीनियर मकान बनाता है, कानूनदान कानून बनाता है, हर आदमी कुछ ना कुछ बनाता है, और कादरी सिलसिला इंसान बनाता है, इंसान बनाता है। गौसे हुजूर सैयदना गौसे पाक रजी अल्लाह तआला की सीरत मुबारक अगर आप पढ़े तो आप देखेंगे कि वो सबसे अपने जिंदगी का पहला हिस्सा वो तालीम हासिल किए, तालीम हासिल करने के बाद पीराने पीर अपना मदरसा शुरू किए। मदरसा तो हजरत अबू सईद रजी अल्लाह तआला का मदरसा था, छोटा सा मदरसा था, उस मदरसे में वो पढ़ाने बैठ गए। गौसे पाक टीचर थी, शेख अब्दुल कादिर जिलानी कौन थे, टीचर थे, सब्जेक्ट्स पढ़ाते थे, बाज़ाता क्लास लेते थे और खुद पढ़ाते थे, बच्चों को नौजवानों को पढ़ाते थे और इतना जबरदस्त पढ़ाते थे। जब वो पढ़ाना शुरू किए तो दुनिया भर से लोग उनकी तरफ आने लगे। देखो हम जानते हैं वो गौसुल आजम है लेकिन पहले के लोग तो नहीं जानते थे ना, लोग उनकी करामत को, उनके परफॉर्मेंस को, उनके अमल को, उनके किरदार को देखकर उनके पास आते थे, उनको अभी नहीं पता था कि ये गौसुल आजम है जी। सुन सुन कर आते थे कि एक आलिम है जो बहुत अच्छा पढ़ाते जी। एक आदमी आया, दो आदमी आया, पांच आदमी आए, हजार आदमी आए, हजारों लोग आ गए। आप जानते हैं सैयदना गौसुल आजम दस्तगीर के मदरसे से हर साल 3000 बच्चे सनद लेकर निकलते थे। सैयदना गौसुल आजम पढ़ाते थे, ऐसा पढ़ाते थे कि इल्म और अमल दोनों अदा करते थे, दिलों को नजर करम से सफा बख्शते थे, दिन को दर्स हुआ करता था और रात को तहज्जुद हुआ करती थी जी। अमल भी कराते थे, इल्म भी अदा करते थे, दिलों को साफ करते थे। हर साल सैयदना गौसुल आजम के दरसगाह से, उनके इदारे से 3000 फराइज और तहज्जुद के पाबंद काबिल औलिया उल्मा उस दरवाजे से निकलते थे जी। गौसुल आजम कौन, गौसुल आजम इंसान बनाने वाला वली, वो वली जो ला उस वक्त जमाने पूरी दुनिया में फितन थे, पूरी दुनिया में अब्बासीयीन और फातिमीयीन के जंगे चलते थे, इस्लाम टुकड़े, इस्लामी ममालिक टुकड़े टुकड़े हो गए थे, मस्जिद अक्सा पर जी मगरिबी दुनिया का कब्जा हो चुका था, हर तरफ से मुसलमान पिट रहे थे, आपस में जंगे हुआ करती थी। सैयदना गौसुल आजम ने वो करामत दिखाया कि हर इलाके में अपने पास से तैयार नौजवान तैयार करते, सिर्फ जेंट्स नहीं, बच्चे बच्चियां, नौजवान मर्द और औरतें दोनों इल्म हासिल करते, एक एक साथ पीराने पीर के इदारे से 800 लड़कियां सनद फजीलत हासिल करके निकलती थी। इंसान बनाते थे सैयदना गौसुल आजम, इंसान तैयार करते थे सैयदना गौसुल आजम दस्तगीर कद्दसल्लाहु सिर्रहु अज़ीज़ के हयात मुबारका में उनके मदरसे के 400 शाखें खुल गई थी दुनिया भर में। मिस्र में शाख थी, लीबिया में शाख थी, मराकिश में शाख थी, हिजाज में शाख थी, पीराने पीर के मदरसे की शाखें खुलते हैं।
सवाल ये होता कि पीराने पीर पढ़ाते क्या थे, तफसीर पढ़ाते थे होंगे, हदीस पढ़ाते थे होंगे, फिका पढ़ाते थे, हाँ ये पढ़ाते थे, मगर पीराने पीर बजाते खुद सिर्फ इतना नहीं पढ़ाते थे, पीराने पीर एक और तीन तेरह, तेरह ही कहते ना थर्टीन, वन थ्री थर्टीन, तेरह सब्जेक्ट पीराने पीर खुद पढ़ाते थे, पीराने पीर कुरान पढ़ाते थे, हदीस पढ़ाते थे, फिक पढ़ाते थे, साइंस पढ़ाते थे, टेक्नोलॉजी पढ़ाते थे, जायोलॉजी पढ़ाते थे, जदीद साइंस पढ़ाते थे, कानून पढ़ाते थे, आज का मैथमेटिक्स का टीचर वो दिल में वो कमजोर ना पड़े कि मैं दुनिया पढ़ाने वाला हूं, नहीं नहीं, मैथमेटिक्स के और हिसाब के टीचर गौसुल आजम भी रहे, मेडिकल साइंसेस पढ़ाने वाले याद रखे कि मेडिकल साइंसेस गौसुल आजम भी पढ़ाते थे, साइंस भी पढ़ाते थे, ज्योग्राफी भी पढ़ाते थे, सोशल स्टडीज, सोशल स्टडीज के टीचर थे गौसुल आजम, तभी तो जाकर इंसान बनते थे। वहां से निकलने वाले अफराद सिर्फ एक मदरसे के मुदर्रिस नहीं होते बल्कि पूरी दुनिया के अंदर इंकलाब लाए, मस्जिद अक्सा को आजादी अग्यार के हाथों से गौसुल आजम के मुरीदों ने दिलाया है, गौसुल आजम के मुरीदों ने आजादी दिलाया है, एडमिनिस्ट्रेशन बनता था जिस मुल्क में जाते हैं, पार्लियामेंट बनता है वहां के, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन बनता है वहां के, असेंबलियां बनती थी तो उसमें नुमाइंदगान, उसमें हुक्मरान, उसमें मेयर, उसमें एमपी, उसमें मिनिस्टर्स बनने वाले गौसुल आजम के मुरीद हुआ करते थे, गौसुल आजम के शागिर्द होते थे, वो ऐसे ही नहीं बैठ जाते थे, वो पब्लिक को सर्विस कैसे देना, पब्लिक को सर्विस कैसे देना और दिल को मौला से कैसे जोड़े रखना, वो मौला और बंदों के दरमियान कनेक्शन का काम करने वाला एक एक हीरा निकलता था, कई साल तक 3,000 बच्चों की खेप सैयदना गौसुल आजम जब निकाले, जब ऐसे इंसान तैयार किए, फिर जमाने ने देखा कि उम्मत मुस्लिमा दोबारा मुत्तहिद हुई, चार चार मुल्कों में बटे हुए मुल्क दोबारा ज्वाइंट हो गए, हुकूमतों में इंसाफ आ गया, हुक्मरान शराब और नाच को छोड़कर दोबारा खिदमत इंसानियत पर लग गए, मुसल्ले आबाद हो गए, मस्जिदें भरने लगी, इस्लाम का बोलबाला उठा और जमाने ने बेसहमा कहा कि हाँ इस जमाने में अल्लाह की मदद से बड़ अल्लाह की सबसे बड़ी मदद अल गौसुल आजम है, जमाने में सबसे अल्लाह की सबसे बड़ी मदद गौसुल आजम है। लोग बड़ा झगड़ा करते हैं कि ये गौसे आजम बोलना शिर्क है, बोलते ना लोग ऐसा, नहीं गौसे आजम नहीं बोलना, गौसे आजम तो अल्लाह है, अरे कमबख्त मारे तू अरबी पढ़ा नहीं तो के फतवे लगाता है, तुझे पता ही क्या गौसे आजम का माना क्या है, गौस का माना होता है मदद और आजम का माना होता है सबसे बड़ा, अल गौसुल आजम अल्लाह की सबसे बड़ी मदद अब्दुल कादिर जिलानी है जी। आप नहीं समझ में आ रहा तो उठाओ पढ़ो तारीख देखो, मुस्लिम हुक्मरान शराब और शबाब में रहे थे और आमतुन्नास एक दूसरे को काट खा रहे थे, कमजोर लोग चोरियां कर कर पेट पालते थे, एक ऐसा इंकलाब अब्दुल कादिर जिलानी ने लाया है कि कोई गरीब फिर भूखा नहीं सोया, फिर कोई हुक्मरान नाच गाने की तरफ नहीं गया, मुसल्ले याद दिलवा दिए हुक्मरानों को, टूटी हुई उम्मत को जोड़ दिए है, तफरीकाबाजी खत्म कर दिए, उस जमाने में उठने वाले बड़े बड़े फितने मुसलमानों के दरमियान फिरके जो बने, हर फिरके को गौसुल आजम ने दबा दिया, गौसुल आजम ने फिरकों को फतवे लगाकर या गालियां देकर नहीं दबाया है, एक औलिया की खेप तैयार कर दी है, कुरान और हदीस समझने वाली एक नस्ल तैयार कर दी है, मदरसों को समझना चाहिए कि मदरसों को गौसुल आजम का फैजान होना चाहिए, लोगों मदरसा कोई तिजारत का मजमून नहीं है, मदरसा कोई इज्जत कमाने का प्लेटफॉर्म नहीं है, मदरसे को बड़ा सबक सीखना चाहिए गौसुल आजम के दरबार से, गौसुल आजम की सीरत से, मदरसा स्कूल कॉलेज इंस्टीट्यूट जो तालीमी इदारे होते हैं गौसुल आजम को देखो याद करो, ये वो जगह है जहां पर इंसान बनाया जाता है, इंसान बनाया जाता है। अंजुमन इस्लाम वालों अहलिया ने मांग ली ये याद रखो, अपने इदारों को मजबूत करो, अपने मदारिस और स्कूल्स को मजबूत करो जी, आज के जमाने में जीना है तो ये सारे नॉलेज चाहिए,
ये सारे उलूम चाहिए, इल्म में आगे बढ़ो, तालीम में आगे बढ़ो, अपने औलाद को पढ़ाओ ज्यादा से ज्यादा। ये मत सोचो कि ये दीनी इल्म है, ये दुनियावी इल्म है, ये तकसीम ही गलत है। हर इल्म अल्लाह से मिला है, हर इल्म दीन है। उठाओ बुखारी मुस्लिम तिर्मिज़ी अबू दाऊद, क्या उसमें मेडिकल साइंसेस नहीं है? क्या आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको जी इल्म तिब नहीं अता किया, मेडिकल साइंसेस नहीं दिए? क्या जायोलॉजी और स्पेस की दुनिया की जितने नॉलेज है, स्पेस की फिजाइयात की जितने नॉलेज है, कुरान में नहीं लिखे? इल्मुल अफलाह कुरान में है, इल्म जायोलॉजी की नॉलेज कुरान में है, इल्म तिब कुरान में है, सोशल स्टडीज कुरान में है, टेक्नोलॉजी कुरान में है, सवारियां कुरान में है। जितने इल्म की आप बात करेंगे सब कुरान में है। जितने इल्म की बात आप करेंगे मुस्तफा के दरबार से मिले हैं। कोई इल्म दुनियावी नहीं होता, हर इल्म दीन है, दीन है, दीन है। अगर वो दीन नहीं होता तो मुहियुद्दीन शेख अब्दुल कादिर जिलानी मैथ्स और साइंस नहीं पढ़ाते। वो दीन था इसीलिए तो पढ़ाए। मैथ, साइंस, सोशल स्टडीज, ये सारे सब्जेक्ट्स इस्लाम का हिस्सा है। दीन को ये ना समझे, आप पढ़ें, आप नेट पर जाकर सर्च करें कुरान के अंदर मैथमेटिक्स, ऐसे ऐसे मैथमेटिक्स आपको कुरान के अंदर मिलेगी, अकल हैरान रह जाएगी। ऐसे तिब मिलेगा, ऐसे मेडिकल साइंसेस मिलेंगे, ऐसे सोशल मिलेगा, ऐसे खलाक का इल्म मिलेगा। पीराने पीर खुद बजात खुद 13 सब्जेक्ट के उस्ताद रहे हैं। आप तसव्वुर करें, ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, हमारे को सुन्नत कहां तक याद रह गई? सुन्नत हमको याद रह गई कि दाढ़ी इतनी रहना है और शमला ऐसे होना है, ये ऐसे शमला बांध लिया तो दीन, या फिर अगर शमला नहीं बांधा तो बेदीन। नहीं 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 जी, दीन जुब्बे में और पैंट शर्ट में नहीं रखा है जी। दीन ये सिर्फ दुनियाबाजी में नहीं रखा है, दीन इंसान के किरदार में रखा है, दीन इंसान के इखलास में रखा है, दीन इंसान के इल्म में रखा है। लोगों उठो, इन चीजों से आगे बढ़ो, गौसुल आजम के फैजान से मुस्तफीद हो, हर इल्म पढ़ाओ। जो दुनिया इल्म में आगे है, जो कौम इल्म में आगे है, वही कौम हर जमाने में हुकूमत की है। अगर अंतुल आलम के दर्जे में आना चाहते हैं, कोई भी इज्जत पाना चाहते हैं, आज उम्मत फिर इख्तलाफ की तरफ है, आज फिर झगड़े और फतवे बढ़ चुके हैं, आज भी छोटी छोटी बात, ये उंगली में अंगूठी पहना, वो उंगली में अंगूठी पहना, दाढ़ी इतनी थी, दाढ़ी उतनी थी, वो ऐसा हिला, ये ऐसा हिला, ये कुर्ता पहना, ये पैंट पहना, इसमें उलझ के रख गए, इसमें उलझ के रह गए। याद रखो, जो जरूरी है उसको आका अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में लिख दिया और उसकी तफसील हुजूर ने बयान कर दिया। अब जो कुरान और हदीस के अलावा और उलमा बयान करते हैं, वो अपने अपने जमाने की जरूरत होती है, उससे ऊपर आओ, कुरान और हदीस को अपनाओ, कुरान और हदीस को अपनाओ, उम्मत में इत्तेहाद पैदा करो, इल्म की तरफ आगे बढ़ो। ये वो दीन है, ये आप देखें, एक मस्जिद में हम नमाज पढ़ते हैं, रमजान आता है, मस्जिदों में कुरान खत्म होता है, यहाँ पर होता है कुरान खत्म, मुकम्मल कुरान खत्म होता है, लोग खुश होते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कुरान खत्म हो गया। किसका कुरान खत्म हुआ? इमाम साहब का, आपका, मेरा काम हुआ, हुआ, सब खुश होते हैं, माशाल्लाह गले मिल रहा, कुरान खत्म हो गया, कुरान खत्म हो गया, मेरे 30 पारे हो गए, मेरे 25 पारे हो गए, मेरे कहां हुए, कहां हुए? इमाम साहब कुरान पढ़ लिए, हम खुश। ये तो हमारा अंधापन है, ये तो हमारा अंधापन है। हम कब पढ़ेंगे कुरान? कुरान वो पढ़े उसका दवा। तो कुरान इमामों के लिए नाजिल किया जी, कुरान इमामों की जानकारी है नहीं है ना? कुरान तो हर उम्मती के लिए आया। लोग समझते नहीं कुरान मुश्किल है, वलकद यस्सरनल कुरान, अल्लाह ताला फरमाया हमने कुरान आसान कर दिया, तू पकड़ता ही नहीं और मुश्किल कहता है। मेरी एक साथी से मुलाकात हुई थी, मैंने कहा था ये फ्लाइट जो होता ना, प्लेन उड़ाना कितना मुश्किल होता हो, तो वो पायलट था, वो उन्हें क्या मुश्किल होता है, थोड़ा सा वक्त तो प्लेन उड़ाना आ जाता है। जैसे कार चलाने वाला समझता ना, कार चलाना कितना मुश्किल है, लेकिन सौ लोग चलाते, हजारों लोग चलाते, और कार चलाने वाले प्लेन चलाना मुश्किल समझते हैं, प्लेन चलाने वाले चांद पे जाना मुश्किल समझते हैं। समझ रहे, मुश्किल कुछ नहीं होता, थोड़ा सा वक्त देने की जरूरत है इस्तेकामत के फैजान के साथ।
समझ में आई बात, इस्तेकामत तो समझे ना, इस्तेकामत किस गए पाबंदी, थोड़ा सा वक्त देना है पाबंदी और इस्तेकामत के साथ। देखो गौसुल आजम को, सरकार गौसुल आजम को देखो, फैजान नबूवत कैसे छलक रहा है उनकी ज़ात मुबारका में से, अक़ल का फैजान कैसे तसव्वुर कर सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने वो बाल दिया है कि गौसुल आजम के बाल गुजर गए, गौसुल आजम की वालदा दूसरे मुल्क में है, गौसुल आजम अब्दुल कादिर जीलानी एक कम उम्र बच्चा अकेला सफर करके बता रहा है कि मुझे इल्म हासिल करना है, माँ जीलान में छुड़ गई, बाप अल्लाह की तरफ प्यारा हो गया, अकेला बच्चा उठकर निकलता है कि मुझे इल्म हासिल करना है। बगदाद को आने वाला ये एक कम उम्र बच्चा अब्दुल कादिर वलियों का वली बन सकता है, सुल्तानों का सुल्तान बन सकता है, तेरा तेरा मजामीन का इमाम प्रोफेसर उस्ताद बन सकता है, सारी दुनिया को सिखाने वाला बन सकता है। गौसुल आजम ने प्रैक्टिकल लाइफ में करके बताया है कि अरे इंसान, अल्लाह ने तुझे अशरफ बनाया है, तेरा दर्जा जानवरों से ऊपर, तेरा दर्जा जमीन से ऊपर, तेरा दर्जा चांद सूरज से ज्यादा है कि नहीं, अशरफुल मखलूकात, अरे इंसान का दर्जा जिन्नात से ऊपर, अरे इंसान का मकाम फरिश्तों से भी ज्यादा है। وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, اللہ اعلان کر رہا ہے قرآن میں ہم نے انسان کو بڑی عزت اور مقام عطا کیا ہے, کیوں عطا کیا ہے؟ کیونکہ یہ نہیں کر سکتا, نہیں ہر کوئی کچھ کر سکتا ہے کچھ نہیں کر سکتا, انسان اللہ کا وہ چمتکار ہے, انسان اللہ کی قدرت کا وہ نمونہ ہے کہ اگر استقامت سے آقا کی اطاعت کر لے تو وہ دنیا کا ہر کام کر سکتا ہے۔ ارے ولی اولیاء اللہ اس مرتبے میں پہنچ جاتے ہیں کہ قیامت کے دن جنت دوزخ کے فیصلے کرنے کے اختیار میں آ جاتے ہیں, ارے مردے کو زندہ کرنے کی طاقت ان کے پاس آ سکتی ہے۔ علم کی طرف بڑھ کے دیکھ, پابندی کر کے دیکھ, کوئی اپنے آپ کو کم تر نہ سمجھے, یہ تصور ہوتا ہم تو بڑے گناہگار ہیں, ہم کیا کر سکتے, ہماری اتنی اوقات نہیں, یہ احساس کم تری کب تک, یہ ڈپریشن میں کب تک جیو گے؟ ہاں ہم کم تر ہے لیکن اللہ نے ہمارے ہم کو انسان بنایا ہے۔ آپ بتائیں نا انسان کی خصوصیت, کیوں اتنا درجہ مل گیا ہے انسان کو؟ انسان کو آنکھ ہے اس لیے, وہ تو گائے بیل بھینس اور شیر ببر گھوڑے سب کو آنکھ ہے جی, کیوں؟ انسان جم کر ٹھہر سکتا ہے تو اس سے جم کر تو پہاڑ ٹھہر جاتا ہے جی, کیا خصوصیت ہے اس, کیا اسپیشل کیا ہے اس انسان کے اندر؟ میں بتاؤں یہ انسان اتنا اسپیشل کیوں ہے؟ اس لیے ہے کہ اللہ نے محمد کو بھی انسان بنایا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آج کائنات میں جس سے سب سے زیادہ ٹوٹ کر چاہا, اللہ چاہتا تو محمد رسول اللہ کو سورج بنا دیتا, اللہ چاہتا تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت بنا دیتا, اللہ چاہتا تو محمد عربی کو آسمان بنا دیتا, مگر اللہ نے ان کو انسان بنایا ہے, انسان بنایا ہے۔ اے انسان تو اپنی عظمت کو نہ بھول, کمزوری کی گڑے میں مت جا, تو چاہے تو پہاڑ سے زیادہ پائیدار, سورج سے زیادہ روشن جی, اور آسمان سے زیادہ بلند ہو سکتا ہے۔ آ کر تو دیکھ, غوثُ الاعظم چمک رہے ہیں, غوثُ الاعظم مردے کو زندہ کر رہے ہیں جی, وہ بھی ایک انسان ہے, خلیف نواز بھی ایک انسان ہے, بندہ نواز بھی ایک انسان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اتنے عالی شان موڈلز دیا ہے, نمونے دیا ہے, اسوہ دیا ہے کہ اے انسان تو اٹھ, تو بھی کر سکتا ہے, تیرا تجھ کو بھی ملے گا فیضان مصطفیٰ, تجھ کو بھی ملے گا فیضان مولا علی, تجھ کو بھی ملے گا فیضان غوث العظم۔ ولیوں کا نام لے, اللہ کے رخت سفر کا ارادہ کر جی, میں بتا رہا ہوں یہ اسکول کے اندر بیٹھا ہوں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کوئی ٹیچر یہ سوچ کر نہ پڑھائے کہ میں دنیا پڑھا رہا ہوں, نہیں, ہر علم دین ہے, دین ہے, دین ہے, ہر علم دین ہے۔ میں آپ کو بتاؤں دین کے بارے میں ایک بات دو بات عرض کر کے بات ختم کر لیتا ہوں۔ آپ سنے ہیں فرض کفایا, فرض کفایا کیا ہے؟ فرض کفایا بولیے نا, آواز سے بولیے نا۔ ایک تو نماز ہوتی فرض عین, اور فرض کفایا کون سی ہوتی ہے؟ نماز جنازہ۔ نہیں معلوم, نہیں سنتے آپ نے کیا, نہیں بولتے نماز جنازہ فرض کفایا, کیا ہے بھی نماز جنازہ؟ فرض کفایا, فرض کفایا۔
नमाज जनाजा फर्ज है, मगर हम एक एक फर्ज किफाया सुने जिंदगी में। फर्ज आइन कहीं सुने, फर्ज आइन हर इंसान, फर्ज आइन का मतलब होता है जो हर इंसान को करना कंपल्सरी। जैसे नमाज, मैं अपनी असर पढ़ लिया तो आप छोड़ नहीं सकते, आप पढ़ लिए तो आप नहीं छोड़ सकते, सबको अपनी अपनी फर्ज नमाज पढ़ना, राइट। इसको बोलते हैं क्या बोलते हैं, फर्ज आइन, जो हर आदमी करना कंपल्सरी। और एक होता है फर्ज किफाया, फर्ज किफाया मतलब थोड़े लोग कर लिए तो बाकी लोग को माफ, 100 आदमी नमाज जनाजा पढ़ लिए बाकी पूरी उम्मत को माफ, अगर कोई भी नहीं पढ़ा तो पूरा मानवी गुनाहगार। अगर कोई मैयत रखी हो और मानवी में किसी ने नमाज जनाजा नहीं पढ़ी तो पूरा मानवी के पूरे मुसलमान गुनाहगार। 2-3 आदमी भी खड़े रहकर पढ़ लिए बाकी सबको माफ, समझ गए फर्ज किफाया का मतलब, ये अल्लाह की तरफ से होता। मगर हमारे पास नमाज जनाजा इतना मशहूर हुई है फर्ज किफाया कि बाकी फर्ज किफाया भूल गए। जैसा फर्ज आइन नमाज है वैसा फर्ज आइन रोजा है। मैं आपका रोजा रह सकता क्या, या आप मेरा रहेंगे क्या? जी नमाज फर्ज आइन, जी रोजा फर्ज आइन, जकात जिस पर वाजिब हुई उसके लिए फर्ज आइन, दूसरा नहीं पे कर सकता जी। हर एक का हर एक फर्ज आइन फर्ज है। ऐसे फर्ज किफाया नमाज जनाजा के अलावा भी है, नहीं वो तो सुन्नत है, सुन्नत किफाया है जी। अब आप बताएं ना फर्ज किफाया और क्या है, मैं बताऊं आपको, ये बिल्कुल शरीयत का मसला बता रहा हूं, शरीयत का फर्ज किफाया बता रहा हूं आपको। डॉक्टर बनना फर्ज किफाया है, शरीयत का मसला बता रहा हूं, इंजीनियर बनना फर्ज किफाया है, ड्राइवर बनना फर्ज किफाया है, लॉयर बनना फर्ज किफाया है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का माहिर बनना फर्ज किफाया है। अगर पूरे मानवी के अंदर कोई मुसलमान बीमार पड़े और वो अपने इलाज के लिए मुसलमान डॉक्टर के पास जाना चाहता है लेकिन उसको अगर एक भी मुस्लिम डॉक्टर नहीं मिला तो पूरी मानवी को एक साथ गुनाह होता है, पूरे कच्छ को एक साथ गुनाह होता है। अगर कोई मकान तामीर मुस्लिम डॉक्टर है मगर हिंदू के पास करा ले वो उसकी मर्जी, लेकिन अगर कोई मुस्लिम के पास जाना चाहता है मगर मुस्लिम नहीं मिला तो पूरी बस्ती गुनाहगार है, फर्ज किफाया। इंजीनियर कोई मकान तामीर करना चाहता है उसे मुस्लिम इंजीनियर नहीं मिला, मजबूरन गैर मुस्लिम के पास जाना पड़ा, पूरी बस्ती को गुनाह होता है, ये फर्ज किफाया है। अब आप समझ रहे हैं इसकी अहमियत, ये एक हकीकत है। आप पूछे अकाबिर उलमा के पास जाकर, अकाबिर उलमा के पास जाकर पूछे, ये मसला फर्ज किफाया है। इसलिए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से, फिर उनके फैज से गौसुल आजम के फैजान से, गौसुल आजम के पास से निकलने वाला कोई शागिर्द डॉक्टर बनता है, कोई शागिर्द मुफ्ती बनता है, कोई मुजाहिद बनता है, तो कोई कुछ बनता है, कोई इंजीनियर, हर किस्म का आपको वहां पर एम्पियर लीडर मिलता है। गौसुल आजम के सलाहुद्दीन अय्यूबी का नाम सुने, सलाहुद्दीन अय्यूबी जिसने मस्जिद अक्सा को फतह किया है वो इमाम आजम के शागिर्द का शागिर्द है जी। बड़े बड़े मैदान जंग, फन सिपाहगिरी, पॉलिटिकल साइंसेस, मेडिकल साइंसेस, सोशल साइंसेस जी, न्यू साइंसेस, टेक्नोलॉजी साइंसेस, हर किस्म के अफराद इस उम्मत में हो तो फिर ये उम्मत को कोई नीच नहीं कर सकता है। वो अंतमुल आलोन इन कुंतुम मुमिनीन, ईमान की तरफ पलट के चलो, गौसुल आजम की सुन्नत की तरफ चल पड़ो, कोई मसल कोई तालीम को बेदीनी मत समझो। ये कुरान हदीस पढ़ाया दीन है, साइंस सोशल पढ़ाया ये दुनिया है, नहीं दुनिया नहीं है ये भी दीन है। और फिर ये दीनी दुनियावी का फर्क कैसा है, दीनी दुनियावी का फर्क नॉलेज और इल्म और सब्जेक्ट में नहीं होता, दीनी और दुनियावी का फर्क यहां होता है जी। अगर साइंस पढ़ा रहा है, अगर मैथ्स पढ़ा रहा है ताकि उम्मत उठे, उम्मत के बच्चे नई नस्ल पढ़ी लिखी पैदा हो तो दीन है, और अगर कुरान पढ़ा रहा है सिर्फ इसके लिए तो दुनिया है। कुरान पढ़ाना भी दुनिया बनता है, तफसीर हदीस पढ़ाना भी दुनिया भी इल्म बनता है, फिका भी कभी कभी दुनिया भी इल्म बनता है जब नीयत दुनिया पे हो जाती है। उसी तरह साइंस मैथ्स वगैरह भी सिर्फ कमाने के लिए पढ़ो तो दुनिया है, और अगर उम्मत को जिंदा करना है और उम्मत को उठाना है, नई नस्ल को सर उठाकर इस दुनिया में इज्जत के साथ जीने की सलाहियत देने की नीयत से है तो कुछ और नहीं, वो कारपेंटर जो लकड़ी काटना सिखाता है वो भी खुदा की कसम दीन है, दीन है, दीन है। अरे तकबीर।
काम वालों, यह मैसेज पहुंचाओ और स्कूलों तक और कॉलेजेस तक पहुंचाओ। बच्चों को इस नीयत से मत पढ़ाओ कि पैसा कमाना है, वो कमाना है, नहीं, इस नीयत से पढ़ाओ कि मुस्लिम उम्मत को उठाना है। उस मिशन पे आ जाओ जो हौसल आजम का मिशन था, जो कादरियत की खसूसियत है। मैं बता रहा हूं, चिश्तियत की खसूसियत कुछ और है, सहरवर्दियों की खसूसियत कुछ और है, नक्शबंदियों की खसूसियत कुछ और है। कादरियों की खसूसियत ये है कि वो इंसान बनाते हैं, इंसान बनाते हैं। उठो, कम तरीके का शिकार मत रहो कि जिसको गौसुल आजम के दरवाजे के खैरात का टुकड़ा मिलता है वो जमाने पर डोमिनेट करने वाला होता है, वो गलबा पाता है, वो किसी के सामने झुकता नहीं। ये गौसुल आजम का दरबार है, ये हकीकी पैगाम गौसुल आजम का। मैं मुनासिब समझा कहूं, शायद बात लंबी हो गई लेकिन समझ में आया कि जरूरी है तो अर्ज कर दिया। फैजान गौसुल आजम मुख्तसर नहीं जी, जैसे समंदर पे जाने वाला आदमी रहता ना, कोई गिलास भर पानी लाता, उसके पास इतने ही बर्तन था तो वो समझता है कि समंदर से गिलास पानी मिलता है, और जिसके पास मटका हो ना, मटका, मटका कहते हैं ठिलिया, मटका, जो मटके वाला हो वो आकर बताता है कि समंदर में मटका पानी मिलता है। टैंकर वाला होता ना, पानी के टैंकर वाला, वो कहता है कि नहीं, समंदर से 5000 लीटर पानी मिलता है। इतना ही होता है क्या समंदर? जानने वाला जानता है कि बेटा तेरा बर्तन इतना था, वहां तो बहुत कुछ है, वहां तो ये गौसुल आजम का दरबार है। यहाँ मौलवी को मिलता है, डॉक्टर को मिलता है, इंजीनियर को मिलता है, मजदूर को मिलता है, लोहार को मिलता है, कारपेंटर और बनाई को मिलता है, छोटे को मिलता है, बलियों को मिलता है। गौसुल आजम फैजान का एक समंदर है, उस समंदर पर एतमाद करके आगे बढ़ो। सिर्फ कादरी कादरी लिखो ना, कादरी बन के बताओ, कादरी बन के बताओ। कादरी बनना क्या है? जो मैदान के आप करने वाले हैं काम, वहां पर फैजान मुस्तफा और फैजान गौसुल आजम से उस फन में आप छोटे न रहे, अल्लाह का नाम लेकर वो फन में इतनी महारत हासिल करो, इतना इल्म हासिल करो कि सवाना मिसाल दे कि हाँ, डॉक्टर भी अगर कादरी हो जाए तो फिर बड़ा डॉक्टर होता है, डॉक्टर अगर इंजीनियर हो तो फिर बड़ा इंजीनियर होता है, साइंटिस्ट जब कादरी बनता है तो साइंसदानों का इमाम बनता है, जो कादरी बनता है वो रुकता नहीं। लोगों, कादरी लिखने में से नहीं बनता है, मेरा नाम अहमद हबीब कादरी नहीं होता ऐसा, कादरी बनना पड़ता है। क्या है बड़ी करामत? इस्तिकामत। एक काम पकड़ो और आजम करो। सैयद नादिर अली साहब के ऐसे आजम रखो जी। सैयद नादिर अली साहब एजुकेशन सिटी का प्रोग्राम डाल रहे, कितने बड़े इदारे का प्रोग्राम डाल रहे, हालात देखो तो कुछ नजर नहीं आते सामने, लेकिन आजम हो कि 200 एकड़ पर हिंदुस्तान के मुसलमानों को और सारे हिंदुस्तान को एक ऐसी यूनिवर्सिटी देंगे जहां पर 24-24 किस्म के कॉलेज हुआ करेंगे। ये आजम है, ये इरादा है, और यकीन माने अल्लाह तबारक व तआला को देर नहीं लगती है। मुस्तफा के खैरात में कोई कमी नहीं है, गौसुल आजम के समंदर में कोई कमी नहीं है, जब यकीन सादिक हो, इखलास कामिल हो और इस्तिकामत आ जाए तो अल्लाह नवाज देता है जी, अल्लाह नवाज देता है। मूसा अलैहिस्सलाम एक छोटा सा यतीम बच्चा, नदी में एक संदूक में से निकला सो बच्चा जिसका पालने वाला कोई नहीं था, फिरौन को खत्म कर सकता है जी। आप देखे अंबिया, यूसुफ अलैहिस्सलाम एक गरीब बच्चा जिसको अपने सगे भाइयों ने सूखे कुएं में डाल दिया था, जमाने में इस्लाम को डोमिनेट करके बता सकता है। अल्लाह ताला ने बता रहा है कि ऐ इंसान, तुझे मैंने इंसान क्यों बनाया है। बड़ा कादरी सिर्फ लिखो मत, बड़ा कादरी के समान कहे हाँ यार, ये गौसुल आजम के नाम लेवा है। ये जहां जिस मैदान में कदम रखे सिक्के जमा देते हैं, सिक्के जमा देते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि मौला हमारे हाल पे करम फरमाए, औलियाए किराम का सबका हमको अता फरमाए, मौला औलियाए किराम का सबका अता फरमाए, खास तौर पर सैयदना गौसे आजम पीराने पीर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु तआला का फैजान से हमको मालामाल फरमा दे। मौला सिर्फ कादरी कादरी कहने नहीं, कादरी बनने की तौफीक अता फरमा, इस्तिकामत हमको अता फरमा, मजबूती से अमल करने की तौफीक अता फरमा, पीराने पीर के फैज से मालामाल फरमा।
اولیاء کے آئینوں سے نبوت مصطفیٰ دفاع